इसी में इसको रख दो, बेस को लगा दो। फिर खोलना पड़ेगा ना? नहीं मतलब खाली बेस को लगा दो। ऑफ कर दो अभी। हाँ हो गया, लाइट ऑन। तुम्हारे लेफ्ट साइड लाइट ऑन है लेकिन ये ना रहा है। आगे आ गया। हमारा किस्मत सेफ है पता नहीं। सिस्टम ऑन। उधर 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 11.8। नो नीड नथिंग, जबरदस्त। वो ऑफ टू स्लॉट्स यूज जस्ट ठीक ठाक। चकाचक स्पीड चल रहा है, फैन भी अच्छा चल रहा है। बंद बंद, क्लोजर। Thank you for watching. Please hit like, share and subscribe for more videos.